अरे इतना मत सोच। मैं जानता हूं तू क्या कहता है मन ही मन। मैंने तेरा क्या बिगाड़ा है? सब कुछ सही करने पर भी मेरे हिस्से में ही क्यों टूटना लिखा गया? देख, तूने बहुत सहा है और बिना शोर किए सहा है, इसलिए अब मेरी बारी है। आज से मैं तेरे भाग्य में हाथ डाल रहा हूं। जो रास्ते बंद थे ना, उन्हें मैं खुद खोलूंगा। अब देख, मैं तेरे लिए ऐसा इंतजाम करूंगा कि धन की कमी तुझे डराना छोड़ देगी।